आज हम सब मिलकर काल भैरव साधना करने जा रहे हैं, जिसमें हम अष्टांग भैरव और बटुक भैरव की आराधना करेंगे। ये साधना श्री आदि शंकराचार्य जी द्वारा रचित है। ये साधना आपको स्पिरिचुअली और मटीरियलिस्टिकली दोनों तरह से बेनिफिट देती है। इस साधना को करने से आपको आंतरिक बल मिलता है। हर कंडीशंस में आपको किसी भी चैलेंजेस को फेस करने का साहस मिलता है। काल भैरव अष्टकम से जो आपको सुरक्षा मिलती है वो अपार है, बियॉन्ड एनी मेजर, जिसकी कोई गणना ही नहीं की जा सकती। तो अब हम काल भैरव साधना की तरफ बढ़ेंगे। सब लोग अपनी आंखें बंद कर लीजिए, सीधे बैठ जाइए, स्पाइन बिल्कुल स्ट्रेट, शोल्डर्स रिलैक्स्ड। अपने हाथ अपनी थाइस के ऊपर रखिए, पाम्स फेसिंग अपवर्ड्स। अब एक लंबी गहरी सांस लेंगे। इनहेल डीपली, सांस को रोकें और ओम के उच्चारण के साथ हम सांस को बाहर निकालेंगे। एक और लंबी गहरी सांस लेते जाइए, लेते जाइए। सांस को रोकेंगे और ओम के उच्चारण के साथ सांस को बाहर निकालेंगे। एक और लंबी गहरी सांस लेंगे, सांस को रोकें और ओम के उच्चारण के साथ सांस को बाहर निकालें। अपनी सांसों पे ध्यान लेकर आइए। महसूस कीजिए हर सांस के साथ आपका मन शांत होता जा रहा है। अपनी सारी चिंताओं को, अपनी सारी परेशानियों को, अपनी सारी टेंशन को छोड़ दीजिए, क्योंकि अब आप काल भैरव के सुरक्षा आवरण में प्रवेश करने जा रहे हैं। अपना ध्यान हार्ट चक्रा पर लेकर आए। अपने हृदय के बीचों बीच अपने ध्यान को लेकर आए। वहां विजुलाइज कीजिए एक ज्योति प्रज्वलित हो रही है। एक प्रकाश आपके हार्ट चक्रा के बीचों बीच निकल के आ रहा है। इस ज्योति के बीच में काल भैरव के स्वरूप को प्रकट होता हुआ देखिए। काल भैरव जो समय के स्वामी हैं, काल भैरव, he is the ruler of time, he is the destroyers of all the sins and fear। वो आपके सभी पापों का, सभी भय का नाश करने के लिए आपके हृदय के बीचों बीच प्रकट हो रहे हैं। उनका नाम मन में बारंबार लीजिए, मेरे पीछे रिपीट कीजिए। ओम काल भैरवाय नमः। ओम काल भैरवाय नमः। ओम काल भैरवाय नमः। काल भैरव की शक्ति को अपने हृदय के बीच में महसूस कीजिए। नाउ आई विल बी चैंटिंग द काल भैरव अष्टकम। अपना ग्रैटिट्यूड काल भैरव के प्रति रखिए। उनको अपने हृदय के बीच में
प्रकाशमान होता हुआ देखिए। देवराज सेव्यमान पावनाग्रि पंकजम व्याल यज्ञ सूत्र इंदुशेखरम कृपाकरम नारदादि योगी वृंद वंदितम दिगंबरम काशिकापुराधिनाथ काल भैरवं भजे भानुकोटि भास्वरं भवाब्धितारकं परं नीलकण्ठमिस्थितार्तदायकं त्रिलोचनं कालकालमम्बुजाक्षम अक्षशूल्म अक्षरं काशिकापुराधिनाथ काल भैरवं भजे शूलटङ्कपाशदण्डपाणिमादिकारणं श्यामकायमादिदेवमक्षरं निरामयं भीमविक्रमं प्रभुं विचित्रताण्डवप्रियं काशिकापुराधिनाथ कालभैरवं भजे भुक्तिमुक्तिदायकं प्रशस्तचारुविग्रहं भक्तवत्सलं स्थितं समस्तलोकविग्रहं विनिर्वकण्मनोज्ञहेम किङ्किणीं लसत्कटिं काशिकापुराधिनाथ कालभैरवं भजे धर्मसेतुपालकं त्वधर्ममार्गनाशिकं कर्मपाशमोचकं सुशर्मदायकं विभुं स्वर्णवर्णशेषपाशशोभिताङ्गमण्डलं काशिकापुराधिनाथ कालभैरवं भजे रत्नपादुकाप्रभाभिरामपादयुग्मकं नित्यमद्वितीयमिष्टदैवतं निरञ्जनं मृत्युदर्पनाशनं करालदृष्टमोक्षणं काशिकापुराधिनाथ कालभैरवं भजे अट्टहासभिन्नपद्मजाण्डकोशसन्ततिं दृष्टिपातिनष्टपापजालमुग्रशासनम् अष्टसिद्धिदायकं कपालमालिकन्दरं काशिकापुराधिनाथ कालभैरवं भजे भूतसङ्गनायकं विशालकीर्तिदायकं काशीवासलोकपुण्यपापशोधकं विभुं नीतिमार्गकोविदं पुरातनं जगत्पतिं काशिकापुराधिनाथ कालभैरवं भजे कालभैरवष्टकं पठन्ति ये मनोहरं ज्ञानमुक्तिसाधनं विचित्रपुण्यवर्धनं शोकमोहदैन्यलोभकोपतापनाशनं ते प्रयान्ति कालभैरव आङ्घ्रिं सन्निधिं ध्रुवम्। बो डाउन टू काल भैरवा, उन्हें अपना आभार व्यक्त कीजिए। नाउ वी विल बी इन्वोकिंग द एनर्जीज ऑफ अष्टांग भैरवा। अब हम आठों दिशाओं से अष्टांग भैरव की एनर्जीज को अपनी ओर प्रवाहित होता हुआ देखेंगे। नाउ द अष्टांग भैरवा विल ब्लेस अस फ्रॉम द 8 डिफरेंट डायरेक्शन। अपना ध्यान अपनी ईस्ट डायरेक्शन की तरफ लेकर जाएं। पूर्व दिशा की तरफ अपना ध्यान लेकर जाएं। वहां असितांग भैरव का रूप प्रकट हो रहा है। असितांग भैरव सृष्टि के कर्ता हैं। उन्हें प्रणाम कीजिए और मेरे पीछे रिपीट कीजिए, ओम असितांग भैरवाय नमः। ओम असितांग भैरवाय नमः। ओम असितांग भैरवाय नमः। हे असितांग भैरवा, प्लीज प्रोटेक्ट मी फ्रॉम ऑल फॉर्म्स ऑफ हार्म्स, साइकिक अटैक एंड डेंजर। असितांग भैरवा से प्रार्थना कीजिए, हे असितांग भैरव, कृपा करके मुझे हर प्रकार के नुकसान, हर प्रकार के साइकिक अटैक और हर प्रकार के डेंजर से मेरी रक्षा कीजिए। नाउ ब्रिंग योर फोकस टू द साउथ ईस्ट डायरेक्शन। आग्नेय दिशा की तरफ अपना ध्यान लेकर आए। ये रूरू भैरव का स्थान है। मेरे पीछे रिपीट कीजिए, ओम रूरू भैरवाय नमः। ओम रूरू भैरवाय
नमः। ओम रूरु भैरवाय नमः। Divine Ruru Bhairava, please protect me from all form of harms, psychic attack and danger. हे रूरू भैरवा, हर प्रकार के नुकसान, हर प्रकार के साइकिक अटैक से मुझे सुरक्षा प्रदान कीजिए। नाउ ब्रिंग योर फोकस टू द साउथ डायरेक्शन। दक्षिण दिशा की तरफ अपना ध्यान लेकर आइए। यहाँ चंड भैरव विद्यमान है। मेरे पीछे पीछे रिपीट कीजिए। ओम चंड भैरवाय नमः। ओम चंड भैरवाय नमः। ओम चंड भैरवाय नमः। हे चंड भैरवा, please give me enough strength and courage to deal any situation and to overcome any issue and any obstacle in my life. हे चंड भैरव, मुझे शक्ति और साहस दें ताकि मैं हर समस्या, हर बाधा का एकदम निडर होके सामना कर सकूं। Now bring your focus to the southwest direction. नैऋत्य दिशा की तरफ अपना ध्यान लेकर आए। यहाँ क्रोध भैरवा विराजमान है। मेरे पीछे पीछे रिपीट करेंगे। ओम क्रोध भैरवाय नमः। ओम क्रोध भैरवाय नमः। ओम क्रोध भैरवाय नमः। हे क्रोध भैरवा, I pray to you for the destruction of all the evil in my life. हे क्रोध भैरवा, मेरी जिंदगी के सभी दुष्ट शक्तियों का विनाश कीजिए। मुझे अपने सुरक्षा आवरण में लीजिए। Now bring your focus to the west direction. पश्चिम दिशा की ओर अपना ध्यान लेकर आए। यहाँ उन्मत्त भैरव विराजमान है। मेरे पीछे पीछे रिपीट करेंगे। ओम उन्मत्त भैरवाय नमः। ओम उन्मत्त भैरवाय नमः। ओम उन्मत्त भैरवाय नमः। हे उन्मत्त भैरवा, मुझे आध्यात्मिक ज्ञान और सुखमय जीवन का वरदान दीजिए। उन्मत्त भैरवा, प्लीज ब्लेस मी विथ spiritual knowledge and intoxication of spiritual bliss. Now bring your focus to the northwest direction. वायव्य कोण की तरफ अपना ध्यान लेकर आएंगे। यहाँ कपाल भैरव विराजमान है। रिपीट आफ्टर मी। ओम कपाल भैरवाय नमः। ओम कपाल भैरवाय नमः। ओम कपाल भैरवाय नमः। हे कपाल भैरवा, प्लीज प्यूरिफाई मी and remove all the ignorance in me so I don't get derailed from my spiritual path. I learn all the virtues in the best way and the easiest way without any pain. हे कपाल भैरवा, मुझे शुद्ध कीजिए। मेरे अंदर के अहंकार को
मेरे अंदर के अंधकार और अज्ञान को दूर कीजिए, ताकि मैं सद्गुणों का पालन कर सकूं, ताकि मैं बिना कष्ट के जो भी वर्च्यूज मुझे लर्न करने हैं उन सब को सीख सकूं। नाउ ब्रिंग योर फोकस टू द नॉर्थ डायरेक्शन। उत्तर दिशा की ओर अपना ध्यान लेकर आए। यहां भीषण भैरवा विद्यमान है। मेरे पीछे पीछे रिपीट करेंगे, ओम भीषण भैरवाय नमः। ओम भीषण भैरवाय नमः। ओम भीषण भैरवाय नमः। हे भीषण भैरवा, I pray to you to defeat and remove all kinds of internal enemies, काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार, and also all kinds of external influences that are attacking me, either physically, mentally, psychologically, or my chakras or my पंचभूता। हे भीषण भैरवा, मुझे अंदर के शत्रुओं को नष्ट करने में, काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार से मुक्त करने में अपना आशीर्वाद दीजिए और मेरी बाहरी मानसिक या शारीरिक जो भी परेशानियां हैं उनको दूर करके मुझे अपने सुरक्षा आवरण में लीजिए। हे भीषण भैरवा, मुझे धर्म के पाथ पर स्थिर कीजिए। प्लीज रिमूव ऑल द एनिमीज फ्रॉम माई लाइफ so that I can stay on the path of dharma and continue my spiritual progress. Now bring your focus to the northeast direction. ईशान दिशा की तरफ अपना ध्यान लेकर आएंगे। ये संहार भैरव का स्थान है। मेरे पीछे पीछे रिपीट करेंगे, ओम संहार भैरवाय नमः। ओम संहार भैरवाय नमः। ओम संहार भैरवाय नमः। हे संहार भैरवा, प्लीज किल ऑल माय अविद्या, प्लीज किल ऑल माय इग्नोरेंस, ऑल माय नेगेटिव एनर्जीज एंड ब्लेस मी with your divine grace. हे संहार भैरवा, मेरी सारी नेगेटिविटी, मेरे सारे अंधकार का संहार कीजिए। अपनी दिव्य कृपा से मुझे अपने सुरक्षा आवरण में लीजिए। नाउ फोकस ऑन योर हार्ट चक्रा। अपने हृदय चक्र पे अपना ध्यान लेकर आएंगे। डीप इनहेल, एक लंबी गहरी सांस लेंगे और धीरे से सांस छोड़ते हुए काल भैरव को अपने हृदय के चक्र के बीच में प्रकट होता हुआ महसूस करेंगे। जस्ट फोकस ऑन योर हार्ट चक्रा। ओम काल भैरवाय विद्महे महाकालाय धीमहि तन्नो भैरव प्रचोदयात्। ओम काल भैरवाय विद्महे महाकालाय धीमहि तन्नो भैरव प्रचोदयात्। ओम काल भैरवाय विद्महे महाकालाय धीमहि तन्नो भैरव प्रचोदयात्। Now feel from all the direction the Ashtang Bhairava are entering into your heart chakra. महसूस कीजिए आठों दिशाओं से अष्टांग भैरवा आपके
हृदय चक्र में प्रवेश कर रहे हैं, उनकी शक्ति, उनका प्रकाश, उनका सुरक्षा आवरण आपके अंदर समा रहा है। अष्टांग भैरवा को हम हृदय से धन्यवाद करेंगे। मेरे पीछे पीछे रिपीट कीजिए। धन्यवाद असितांग भैरवा, धन्यवाद रूरू भैरवा, धन्यवाद चंड भैरवा, धन्यवाद क्रोध भैरवा, धन्यवाद उन्मत्त भैरवा, धन्यवाद कपाल भैरवा, धन्यवाद भीषण भैरवा, धन्यवाद संहार भैरवा। I offer the heartfelt gratitude to all the Ashtanga Bhairava. Now feel अष्टांग भैरवा आपके हृदय के बीच में एंटर करके एक कोमल दिव्य बालक का स्वरूप ले रहे हैं। ये दिव्य कोमल बालक कोई और नहीं, भैरव का बाल स्वरूप बटुक भैरव हैं। बटुक भैरव के बचपन के स्वरूप को अपने हृदय के बीच में प्रकाशित होता हुआ देखिए। Deep inhale through your heart chakra and visualize Batuk Bhairava in your heart. अपना ध्यान हार्ट चक्रा भी लेकर आएंगे। ओम बटुक भैरवाय रक्ष रक्ष सर्व कार्यम सिद्धिम कुरु कुरु स्वाहा। ओम बटुक भैरवाय रक्ष रक्ष सर्व कार्यम सिद्धिम कुरु कुरु स्वाहा। ओम बटुक भैरवाय रक्ष रक्ष सर्व कार्यम सिद्धिम कुरु कुरु स्वाहा। हे डिवाइन लॉर्ड बटुक भैरवा, please protect me and grant me success in all my endeavors and safeguard me all kinds of negativities and bless me with success in personal and professional life. हे दिव्य बटुक भैरव, मुझे हर प्रकार के कष्ट, नेगेटिविटी और पीड़ा से मेरा बचाव कीजिए और मेरी सभी परेशानियों में मेरे साथ रहिए। मुझे सभी प्रयासों में, मेरे लाइफ के सभी एफर्ट्स में मुझे सफलता दीजिए। ब्लेस मी विथ प्रोफेशनल एंड पर्सनल सक्सेस। ऑफर योर ग्रैटिट्यूड टू बटुक भैरवा। नाउ ऑफर योर heartfelt gratitude to all the Bhairavas, Kal Bhairava, Batuk Bhairava, Ashtang Bhairava. Now you are under the protection shield of the Bhairav Shakti. अपना हृदय से आभार व्यक्त कीजिए। Bow down to them. Now sit straight. एक लंबी गहरी सांस लीजिए। Deep inhale. होल्ड योर ब्रेथ और ओम का उच्चारण के साथ सांस छोड़िए। एक और लंबी गहरी सांस लेंगे, सांस रोकेंगे और ओम के उच्चारण के साथ सांस छोड़ेंगे। एक और लंबी गहरी सांस, सांस रोकेंगे और ओम के उच्चारण के साथ सांस छोड़ेंगे। अपने हृदय को हल्का और सुरक्षित महसूस कीजिए। Now all of you are under the protection shield of very powerful Kal Bhairava. Om Kal Bhairavaya Namaha. Om Kal Bhairavaya Namaha. Om Kal Bhairavaya Namaha. Rub your hands and put them on your eyes and open your eyes when you feel comfortable.
शिवाय गुरुवे नमः। श्री मात्रे नमः।